मगर फिर भी सही नहीं हुआ। तो अभी हम लोग हैंडल खुल के गुल्ली, हैंडल का गुल्ली हिसाब रहेगा, सिर्फ ग्रीस करेंगे और देखेंगे क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो अगर हो जाएगा तो हम बता देंगे, अगर नहीं भी होगा फिर भी हम बता देंगे। अक्सर बीमारी क्या करीब 4 घंटा से मेहनत कर रहे हैं। उसका पहले भी हम लोग सर्विस किए थे, थोड़ा हैंडल हम लोग टाइट किए थे, ठीक है ना। इधर टैंक खुला हुआ है, उधर हेडलाइट खुला हुआ है, हर एक पार्ट्स हम लोग चेक किया। ये 220 होगा वॉशिंग, ठीक है ना। तो और एक दूसरा अपाची भी हो गया था। तो दोस्तों हम कम्युनिटी में पोस्ट भी डाल दे 2 गाड़ी का काम, तो वो तो हो गया। आगे इसमें अभी प्रॉब्लम है, तो अभी हम लोग हैंडल खुलते फटाफट से। तो दोस्तों चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फटाफट से हम लोग हैंडल खुल लेते हैं इसका। तो दोस्तों इसका जो प्रॉब्लम है, देखिए ऊपर वाला जो गुल्ली है वो बिल्कुल सही है, नीचे वाला में जंग लग गया, ठीक है ना। इसी का प्रॉब्लम है। अब दोस्तों 90% और सक्सेस होगा। तो हम लोग अच्छा से वॉश करते हैं और इसको चेंज नहीं करेंगे दोस्तों, यही सब हम लोग वॉश करके फिर अच्छा से घिस करके डालते, फिर टेस्ट ड्राइव करके, तो फिर टेस्ट ड्राइव करके बताते सॉल्व हुआ कि नहीं। और हमको उम्मीद हो गया दोस्तों ये 90% सॉल्व हो जाएगा। तो फटाफट से हम लोग वॉश करके फिट करते हैं इसको। तो दोस्तों देखिए बिल्कुल सफाई हो गया, जितना जंग था सब क्लियर हो गया। अब इसमें हम लोग मारते ग्रीस, ठीक है ना। फटाफट से हम लोग फिट करते हैं, फिर टेस्ट ड्राइव करके बताते हैं। अरे दोस्तों हमको उम्मीद हो गया 90% ही सक्सेस हो जाएगा, वो जो आवाज़ था टिकटिक वो बंद हो जाएगा। तो फटाफट से हम लोग इसको फिट कर लेते हैं। दोस्तों फटाफट से हम लोग हैंडल फंसाते हैं, बॉल भी फंसा दिया हम लोग यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे फंसा दिया, ठीक है ना। चलो भाई फंस जाओ, फंस गया। अभी हम लोग ठीक फंसा दिए, फंस गया। अभी इसको फंसाते, चलो रबड़ लाओ, चलो तो दोस्तों फटाफट हम लोग फंसाते हैं। तो दोस्तों फटाफट से इसको टाइट करते हैं। तो चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और दोस्तों का जरूर शेयर दीजिएगा। तो हम लोग सर्विस करने के बाद जो 2-2.5 घंटा खाते इसमें नहीं हुआ, अभी करीब आधा घंटा हम लोग मेहनत किया और इसका बिल्कुल सर्विस होगा। क्या दोस्तों न्यू करे BS हम लोग आइडिया नहीं कर पाए इसका हैंडल का प्रॉब्लम था। लास्ट में सिर्फ हैंडल ही बचा, तो अगर भी सही सब कुछ एक बॉल पे जंग लग गया। तो 90% उसका प्रॉब्लम था। तो फटाफट हम लोग फिट कर लेते इसको। तो दोस्तों मेरा जितना काम था वो कम्प्लीट। अभी मेरा आदमी लगेगा, तो मेरा हाथ में अभी है फिलहाल कैमरा, तो अभी टाइम नहीं लगेगा दोस्तों, 5-6 मिनट में कंप्लीट कर देंगे, ठीक है ना। हम भी अभी हाथ लगा देंगे, जितना है सब फिट कर देंगे, 5 मिनट के अंदर पूरा गाड़ी फिट कर देंगे, ठीक है ना। फटाफट से हम लोग काम स्टार्ट। तो दोस्तों हम भी इसमें लग जाते हैं, फटाफट से हम भी लग जाते हैं इसमें, ताकि जल्दी हो जाए काम। तो दोस्तों इधर का काम लगभग कंप्लीट। अभी फटाफट से आगे वाला पहिया हम लोग फिट कर लेते, ठीक है ना। पहिया फिट करके फटाफट हेडलाइट भी फिट करता है, फटाफट से टैंक पैनल फिट कर लेते। तो दोस्तों देखिए पहिया वैया फिट हो गया, ठीक है ना। अभी भाई जाएगा टैंक, फटाफट से हम लोग फिट कर लेते, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। देखिए हाईवे में गाड़ी चल रहा है, तो फटाफट से हम लोग फिट कर लेते इसको।